ये आपका कंट्रोल हो गया। ठीक है, ये दिख रहा है, ये कंट्रोल हो गया। 3 आएगा वायर कंट्रोल में, 1 2 3 यहाँ पर। फिर यहाँ पर आइए, ये आपको R1 के सामने फेज़ लगा है। फिर न्यूट्रल के सामने हमने यहाँ पर ब्लू अपने हाथ से बनाए हैं। हमारे पास केबल नहीं है 6 कोर का, ठीक है, तो इसके लिए इसको यहाँ पर हमने न्यूट्रल बनाया ब्लू को। फिर यहाँ देखिए, एक केबल जो है, 2 केबल है यहाँ पे, यहाँ देखिए, ये केबल हो गया, हमने 2 यूज किया। यहाँ देख रहे हैं, 1 और 2। एक न्यूट्रल के लिए, ये रहा न्यूट्रल, और ये फेस, ठीक है। सिंगल सप्लाई चाहिए इसको कंट्रोल करने के लिए। और ये है, ये जो है ये केबल 3 UV W, ये 3 फेस हो गया, जो हीटिंग करेगा, हीटिंग के लिए है। और ये जो है कंट्रोल के लिए है, R1। सिर्फ इसको एक फेस चाहिए, इसको ये जो दिख रहा है ना, ये कंट्रोल बॉक्स, इसके लिए, ठीक है। और यहाँ देखिए, यहाँ 2 केबल डाले हैं, ठीक है। तो या अपने हिसाब से जो वहाँ पर इलेक्ट्रीशियन होगा उसको बोल दीजिए 1 और 2, ये टैग चढ़ाने के लिए, नहीं तो बाद में भूल जाएगा। ये हो गया। और इधर ले चलते हैं आपको JB में। जो आप देखे हैं 3 वायर जो है आपको टीवी नंबर 3 4 5, ये 3 वायर यूज करना है। उसके बाद यहाँ पर 1 और 2 में लूप करना है, हो गया। उसके बाद फिर यहाँ पर आइए, जो 2 वायर हमने यूज किया था वहाँ पर फेस, न्यूट्रल के लिए दिए हैं ब्लू को, और फेस को ये दिए हैं रेड कलर को, R1। फिर यहाँ पर आइए, जो 3 फेज यहाँ से गया है, ठीक है, ये हो गया। और जो ये मेन वायर जो आ रहा है, ये है, ये आपको ये रहा, ये वाला, ये आया MCB में आपका, यहाँ से यहाँ पर आया, यहाँ से आउट होगा, फिर R1 आउट होगा। और इसको ज़रूरी है लूपिंग, ये नहीं होगा तो ये स्टार्ट ही नहीं होगा, ठीक है। ना मैनुअल में स्टार्ट होगा, ना ऑटो में स्टार्ट होगा, जब तक ये लूपिंग नहीं रहेगा। 1 और 2 में लूप करना है। टीवी नंबर 1 और 2, फेरू नंबर 3 और 4, इस चार जो है ना, ये चार जो है, इसके मतलब इसमें मत कीजिएगा लोग। ये फर्स्ट वाला 3 और 4, टीवी नंबर 1 और 2, ठीक है। ये हो गया आपका, ये देख लीजिए, केवल 3 यूज है यहाँ पर। एक आपका जो पैनल स्टार्टर पैनल से आ रहा है यहाँ से, ये जो स्टार्टर पैनल है, और ये हमने अपने हाथ से यहाँ पर बनाए हैं, ठीक है सर। और ये आपको भेजता हूँ अब।